नमस्कार दोस्तों, मैं राजेंद्र देवांगन। मैं आज आपसे चर्चा करने वाला हूँ मन की आवाज़ और अंतर आत्मा की आवाज़ के बारे में। एक बहुत सा सुंदर सा स्टोरी है, मैं आपको सुनाता हूँ। एक बार क्या हुआ, एक सब्जी बेचने वाला था और उसके पास एक गधा था। तो उसी गधे पे सब्जी लाद करके वो रोज़ गांव में सब्जी बेचने जाया करता था। तो जैसे ही एक गांव में उस सब्जी बेचने वाला गया और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा कि सब्जी ले लो, सब्जी ले लो। तो उसका गधा भी सोचा कि चलो मैं अपने मालिक का सहयोग करता हूँ। तो उसका गधा भी जोर जोर से चिल्लाने लगा। अब गधे की आवाज़ को कोई समझ तो पा नहीं रहा था, लेकिन गधे की आवाज़ क्या था कि वो सब्जी बेचने वाले के आवाज़ से उस गधे का आवाज़ ऊंचा था। तो गाँव वालों को और समझ में नहीं आ रहा था कि ये बोल क्या रहा है। दोस्तों, अक्सर हमारे साथ भी ऐसे ही होता है। जो हमारे मन की आवाज़ होती है वो हमें हमारे अंतरात्मा की आवाज़ को हमेशा दबा देती है, जिससे हम जीवन में आगे चल के बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, दुख होता है। तो मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि हमेशा अपने अंतरात्मा की आवाज़ सुने। मन तो हमेशा हमें भटकाता ही है, बहकाता ही है। नमस्कार दोस्तों, मैं राजेंद्र देवांगन। मैं आज आपसे चर्चा करने वाला हूँ मन की आवाज़ और अंतर आत्मा की आवाज़ के बारे में। एक बहुत सा सुंदर सा स्टोरी है, मैं आपको सुनाता हूँ। एक बार क्या हुआ, एक सब्जी बेचने वाला था और उसके पास एक गधा था। तो उसी गधे पे सब्जी लाद करके वो रोज़ गांव में सब्जी बेचने जाया करता था। तो जैसे ही एक गांव में उस सब्जी बेचने वाला गया और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा कि सब्जी ले लो, सब्जी ले लो। तो उसका गधा भी सोचा कि चलो मैं अपने मालिक का सहयोग करता हूँ। तो उसका गधा भी ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा। अब गधे की आवाज़ को कोई समझ तो पा नहीं रहा था, लेकिन गधे की आवाज़ क्या था कि वो सब्जी बेचने वाले के आवाज़ से उस गधे का आवाज़ ऊंचा था। वो गांव वालों को और समझ में नहीं आ रहा था कि ये बोल क्या रहा है। दोस्तों, अक्सर हमारे साथ भी ऐसे ही होता है। जो हमारे मन की आवाज़ होती है वो हमें हमारे अंतरात्मा की आवाज़ को हमेशा दबा देती है, जिससे हम जीवन में आगे चल के बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, दुख होता है। तो मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि हमेशा अपने अंतरात्मा की आवाज़ सुने। मन तो हमेशा हमें भटकाता ही है, बहकाता ही है।